तो कैसे हो आप लोग, यहाँ पर देख सकते हो ये है डुअल 21 माने डबल 21 का कैबिनेट है। यहाँ पर ये जाएगा झारखंड में, ठीक है भाई। काफ़ी दमदार साउंड निकलेगा। साउंड चेक हो चुका है, कस्टमर के साथ में बात भी हो चुका है। अभी कस्टमर फीडबैक देगा तो इसका रिजल्ट देंगे। इसमें 2 पीस 21 इंची 2000 या 2500 का स्पीकर, 6 इंची वॉइस कोयल तक का स्पीकर लग सकता है। स्पीकर कोई भी कंपनी का हो, लेकिन कैबिनेट किशोर KSC 221 होना चाहिए। अगर आपको भी किसी को भी कैबिनेट लेना है तो हम लोग से संपर्क करके ले सकते हो।